देखिए दोस्तों, पुष्पा 2 मूवी का शूटिंग किस प्रकार से किया गया है, लेकिन उससे पहले अगर आप बॉलीवुड जो के फेरे दोस्तों तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करते हैं। हाँ दोस्तों, उससे पहले यहाँ पर आप इनको पुष्पा के गेटअप में आते हुए देख सकते हैं और वेराइटी वेयर से भी ये पुष्पा स्टाइल में ही बाहर निकलते हैं। यहाँ पर आप पुष्पा 2 मूवी के कई सारे सेट को देख सकते हैं जहाँ पर इसका शूटिंग हुआ है। एक सीन में आप देख सकते हैं कि कैसे पुष्पा बहु बुलेट पर से आते हैं, जिसके पीछे में ट्रक पर चंदन की लकड़ियां लोड हो रही है। शॉट कंप्लीट हो जाने के बाद यहाँ पर आप अल्लू अर्जुन और इस मूवी के डायरेक्टर सुकुमार सर को अगले सीन का डिस्कस करते हुए देख सकते हैं। ये सारे बिहाइंड द सीन देखकर आपको क्या लगता है दोस्तों, यह जो मूवी है हिट जाएगी या फ्लॉप? अपनी राय कमेंट में जरूर दें।